बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मियां मोहम्मद अकरम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर है। और नाज़रीन गिरामी, मैं आज आपको बताऊंगा कि जो ईरानी प्रेजेंट का जो हेलीकॉप्टर है उसका जो कोलैप्स हुआ है उसमें चंद सेफ्टी इश्यूज़ हैं। वो कौन कौन से इश्यूज़ थे? देखें कि जब कोई हेलीकॉप्टर या जहाज़ जो है वो टेक ऑफ करता है तो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर का जो राब्ता होता है वो पायलट के साथ होता है। एटीसी जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल होता है वो कंटिन्यूसली जब तक जहाज़ या हेलीकॉप्टर अपनी मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंचता उनका राब्ता आपस में रहता है। अब ये देखें कि ऐसे भी चांसेस हैं कि जैसे कि ईरानी प्रेसिडेंट का जो हेलीकॉप्टर है वो किसी ऐसे इलाके में चला गया, मुमकिन है कि वहाँ हो सकता है कि एटीसी का राब्ता मुनक़ता हो गया हो, सिग्नलिंग का इशू आ गया हो, ताकि जो है ना वो ऐसे इश्यूज़ बन गए हों जिसकी वजह से दोनों आपस में पायलट और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर जो है वो बिल्कुल डिसकनेक्ट हो चुके हों। तो नाज़रीन गिरामी, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जब भी कोई फ़्लाइट उड़ती है, चाहे हेलीकॉप्टर है, चाहे F-16 है, चाहे एरोप्लेन है, तो इसमें ये होता है कि उसकी इंस्पेक्शन बड़ी ज़रूरी है। उसमें जैसे कि फ्यूल को देखा जाता है, उसके विंग्स की कंडीशन को देखा जाता है, इसके अलावा उसकी जो तमाम ऐसे जो एलिमेंट्स हैं, जो तमाम उसकी इक्विपमेंट्स एंड मशीनरी है, उसको चेक किया जाता है कि आया वो इस काबिल है कि इन केस ऑफ एमरजेंसी हम इसको रेस्क्यू कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो ये ऐसे फैक्टर हैं कि जिसकी बेस पे मैं ये समझता हूँ कि ऐसा कहीं ना कहीं जो वो कमी बेशी रह गई है, डेफिशिएंसी रह गई है, जिसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम सामने आया है। तो बहुत ही एक अफसोस और दुख वाली बात है कि एक इंसानी बहुत ही कीमती जान ज़ाया हो गई है, एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ है। और हमें इसकी जो है ना वो मुकम्मल तौर पर ऐसे जो है सेफ्टी प्रिकॉशंस लेने चाहिए ताकि आने वाले वक्तों में ऐसा वाक़या रूनुमा ना हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।